जम्मू कश्मीर में देर रात को एक बार फिर जो है भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं और जहाँ पर डोडा की बात करें, इसी के साथ उधमपुर ज़िले की बात करें तो इन इलाकों में ये झटके जो है सबसे ज़्यादा महसूस किए गए। आपको बता दें कि अभी तक जो है 21 घंटे के अंदर 6 बार भूकंप के झटके जो हैं ये जम्मू कश्मीर में महसूस किए जा चुके हैं और इसका जो मेन एपिसेंटर जो है रहा है इस बार वो किश्तवाड़ ज़िला जो है ये रहा है और रिक्टर स्केल पर भूकंप की जो तीव्रता रही है वो कितनी दर्ज की गई है तो उसमें भी आपको बताएं कि 2.6 से 3.9 तक जो है इसकी जो तीव्रता है वो मापी गई है जिससे किसी तरह के नुकसान की सूचना जो है वो अभी तक सामने नहीं आई है। इसी के साथ आपको बता दें कि नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी की अगर बात करें तो उनके अनुसार भूकंप का जो पहला झटका है वो सोमवार देर रात 2:20 पर जो है वो महसूस किया गया जिसमें 3.9 उसकी जो तीव्रता है वो बताई गई थी। इसका केंद्र जो है वो डोडा जिला रहा था और इसके बाद डोडा में ही सुबह 3:21 पर 2.6 की तीव्रता का झटका जो है ये लगा और सुबह 3:44 पर भी 2.8 का जो उसकी तीव्रता रही है ये झटके जो है महसूस किए गए और वहीं पर सुबह 8:03 पर जो है 2.9 की तीव्रता का से जो भूकंप का झटके जो है वो वहां पर महसूस किए गए। इसी के साथ इन दोनों झटकों का केंद्र जो है वो वहां पर उधमपुर जिला रहा है। वहीं मंगलवार दोपहर की अगर बात करें तो 2:17 पर 3.1 की तीव्रता के साथ जो है ये भूकंप के झटके महसूस हुए हैं जिसका एपिसेंटर जो है वो किश्तवाड़ जिला रहा था और देर रात 11:23 पर भी एक बार फिर जो है भूकंप के झटके जो है वो महसूस किए गए हैं और इसकी तीव्रता जो है ये 3.9 रही है जो रिक्टर स्केल पर जो है रिकॉर्ड की गई है। और इसका इस जो ये रात 11 बजे के करीब जो है ये झटके महसूस किए गए इसका जो यहाँ पर एपिसेंटर रहा है वो डोडा जिला रहा है और ये जमीन से 5 किलोमीटर नीचे था यानी कि इसकी जो डेप्थ है वो 5 किलोमीटर जो है वो बताई जा रही है जमीन के नीचे। तो 21 घंटे के अंदर 6 बार भूकंप के झटके जो है वो महसूस कर दिए गए हैं। हालांकि किसी भी तरह का कोई नुकसान जो है वो अभी तक पेश नहीं आया है क्योंकि झटके जो है वो इतने तेज जो है अभी तक महसूस नहीं किए जा रहे हैं लेकिन लोगों में जरूर जो है अफरा-तफरी मच गई जब बार-बार ये भूकंप के झटके हैं ये देखने को मिल रहे थे और उसके बाद लोग जो है काफी घंटों तक अपने घरों के बाहर जो है वो बैठे रहे ताकि जब थोड़ा जो है माहौल जो है जब ठीक हुआ उसके बाद ही लोगों ने अपने घर के अंदर जाना जो है वो सही सोचा। चलिए अभी के लिए इस अपडेट में फिलहाल इतना ही। मुझे इजाजत।